Assalamualaikum students. I hope you will be fine. In today's video, we will discuss the translation of the unit number 8, Stopping by Woods on a Snowy Evening. बर्फबारी की शाम, जंगल में क़याम. This poem is written by Robert Frost. He was a famous American poet. He was the poet of nature. This poem points out at the attractive and exciting beauty of nature. Now let's begin. Whose woods these are? I think I know. ये जंगल किसका है? मेरा ख्याल है मैं जानता हूँ. His house is in the village though. अगरचे उसका घर गांव में है. He will not see me stopping here. वो मुझे नहीं देखेगा कि मैं यहाँ ठहरा हुआ हूँ. To watch his woods fill up with snow. ये देखने के लिए कि उसका जंगल बर्फ़ से लदा हुआ है. Students, hear the word woods means जंगल, think सोचना, know जानना, house घर, village गांव, see देखना, stopping ठहरा हुआ या रुका हुआ, watch देखना, fill up भरना, स्नो बर्फ़. स्टूडेंट्स, शायर जंगल से गुज़र रहा है. ये मौसम सरमा की एक शाम है. बर्फ़बारी हो रही है. जंगल का मालिक अपने गांव के घर में है. वो नहीं जानता कि बर्फ़बारी की इस शाम को उसके जंगल में एक मुसाफिर रुका हुआ है. शायर बर्फ़ से भरते हुए जंगल को देख रहा है. उसे जंगल प्यारा लगता है अगरचे तारीकी है और मौसम सरमा है. शायर इस खूबसूरत नज़ारे से लुत्फ़ अंदोज़ होने के लिए वहाँ रुक जाता है. नाउ मूव टू स्टेंजा नंबर 2. माई लिटल हॉर्स मस्ट थिंक इट्स क्वेयर. मेरे नन्हे घोड़े को ये अजीब तो लगता होगा. टू स्टॉप विदाउट अ फार्म हाउस नियर. किसी ऐसी जगह पर रुकना जहाँ नज़दीक फार्म हाउस ना हो. बिटवीन द वुड्स एंड फ्रोज़न लेक. जंगल और मुंजमद झील के दरमियान. द डार्केस्ट इवनिंग ऑफ द ईयर. साल की तारीक तरीन शाम को. स्टूडेंट्स, हियर द वर्ड लिटल मीन्स छोटा, क्वेयर अजीब या अनोखा, स्टॉप रुकना, विदाउट बगैर, फार्म हाउस देहात का घर या हवेली, नियर नज़दीक, फ्रोज़न जमी हुई या मुंजमद, लेक झील, डार्केस्ट तारीक तरीन, इवनिंग शाम. स्टूडेंट्स, इस स्टेंजे में शायर अपने आप से गुफ्तगू करते हुए कहता है कि मेरे घोड़े को अजीब तो लगता होगा वहाँ पर रुकना जहाँ करीब ही कोई फार्म हाउस भी ना हो. ये साल की तारीक तरीन शाम है. वो जंगल और मुंजमद झील के दरमियान खड़े हैं. सफ़ेद बर्फ़, तारीक शाम और मुंजमद झील खूबसूरत मंज़र पेश करते हैं. शायर इस हुस्न फ़ितरत से लुत्फ़ अंदोज़ होना चाहता है, इसलिए वो वहाँ रुक जाता है. ही गिव्स हिज हार्नेस बेल्स अ शेक. वो घोड़ा अपने साज यानी लगाम वगैरह की घंटियों को एक झटका देता है. टू आस्क इफ़ देयर इज़ सम मिस्टेक. ये पूछने के लिए कि कोई गलती तो नहीं हो गई. द ओनली अदर साउंड्स द स्वेप. उसके अलावा सिर्फ तेज़ झोंके की आवाज़ आती है. ऑफ इज़ ए विंड एंड डाउनी फ्लेक. हल्की खुशबूदार हवा के चलने और बर्फ़ के नरम गालों के गिरने की. स्टूडेंट्स, हियर द वर्ड गिव्स देता है, हार्नेस लगाम या साज, शेक हलाना, एस्क पूछना, मिस्टेक गलती, साउंड आवाज़, स्वीप झोंका, इजी आसान, विंड हवा, डाउनी नरम या मुलायम, फ्लेक बर्फ़ के गाले. घोड़ा झटका देता है और इस तरह बेसब्री से अपने गले से बंधी हुई घंटियों को हरकत देता है.
हल्की हवा और बर्फ़ के नरम गालों की आवाज़ भी आती है। घंटियों की आवाज़ से घोड़ा शायर को उसकी ज़िंदगी के मकासद याद दिलाता है कि उसे और एहसास दिलाता है कि मंजिल पर बरवक्त पहुंचने के लिए उन्हें अपना सफ़र जारी रखना चाहिए। द वुड्स आर लवली डार्क एंड डीप। जंगल प्यारा, तारीक और गहरा है। बट आई हैव प्रोमिसेस टू कीप। लेकिन मुझे अपने वादे भी पूरे करने हैं। एंड माइल्स टू गो बिफोर आई स्लीप। और सोने से कब मुझे मीलों मुसाफत करनी है। एंड माइल्स टू गो बिफोर आई स्लीप। और सोने से कबल मुझे मीलों मुसाफत करनी है। स्टूडेंट्स, हियर द वर्ड लवली मीन्स प्यारा, डार्क तारीक, डीप गहरा, प्रोमिसेस वादे, कीप रखना, गो जाना, बिफोर पहले, स्लीप सोना। शायर कहता है कि जंगल प्यारा, तारीक और गहरा है, लेकिन उसे कई काम करने हैं। उसे अपने वादे पूरे करने हैं, उसे अपनी मंजिल पर पहुंचने और आराम करने के लिए तवील फ़ासला तय करना है। वो ख़ुद को याद दिलाता है कि उसे वहाँ हरगिज़ नहीं रुकना चाहिए, क्योंकि उसे वादे पूरा करने हैं और उसे एक तवील सफ़र दरपेश है। Now I hope students the translation of the poem Stopping by Woods on a Snowy Evening is clear, and if there is any confusion in your mind then you can ask in comment section, and if you like my video then share it with your friends, and also subscribe my YouTube channel Malik Science Academy and press the bell icon for notifications. You can also visit my Facebook page Malik Science Academy. Okay, we will meet in next video. Till then, Allah Hafiz.